तो पहली शायरी उन इच्छाधारी लड़कियों के लिए कि चेहरे पे चेहरे न जाने कितने चेहरे लगा रखे हैं, आंखों में ख्वाब किसी और के, होठों पे नाम किसी और का सजा रखे हैं, और जिसे देखते हो बरबस यूं ही मुस्कुराते हो, न जाने अपनी अदाओं से कितने को मोहरे बना रखे। एक जॉन एलियट साहब का है नज़्म, पहली लाइन मैंने अडॉप्ट करा है, बाकी अपनी उसमें है एड ऑन करा है कि मुस्तकिल बोलता ही रहता हूँ और तुम खामोश सुनती रहती हो, न जाने अंदर ही अंदर क्या जुल्म के जाले बुनती रहती हो, और जो है नामुमकिन उस चीज़ के लिए रोज़ तुमसे लड़ता हूँ, और क्या सितम है कि इतने जुल्मों के बाद पहले से ज़्यादा तुम पे मरता हूँ। और है कि खूबसूरती पे लिखा हुआ है एक शायरी कि तेरे होठ जैसे सुर्ख लाल गुलाब है, तेरी आंखें जैसे छलकती शराब की जाम है, तेरे गालों की ये लालियां जैसे तड़पती धूप की शाम है, तुम्हारे गेसुए जैसे सावन की घटा है, तुम्हारी मुस्कान जैसे इंद्रधनुष की छटा है, तुम्हारी चाल जैसे किसी मदमस्त मोरनी की चाल है, जब से देखा है तुम्हें दिल हुआ बेहाल है, क्या हुस्न है क्या हाल है मेरे ख्वाबों की रानी, तुम बड़ी बेमिसाल। एक शायरी है जब मतलब थोड़ा सा बिहेवियर वगैरह चेंज हो जाता है, उस पर मैंने लिखा है कि तुम पहले तो ऐसे नहीं थे, लगता है थोड़े बदल से गए हो, और थोड़े मतलबी से हुए है हो, और थोड़े संभल से गए हो, ठीक है बदलाव जरूरी है पर तुम भी बदल जाओ सभी के जैसे, ये जरूरी तो नहीं, और आजकल साथ में खोए खोए से रहते हो, कहीं ये रिश्ता मजबूरी तो नहीं, और कोई बात है दिल में तुम्हारे तो मुझे तुमसे छुपाना नहीं चाहिए, और हम सफ़र हूँ मैं तुम्हारा क्या है, मुझे तुम्हें जताना नहीं चाहिए, मालूम है थोड़ा अकड़ू हूँ मैं पर दिल से नेक हूँ मैं, जैसे चेहरे से दिखता हूँ वैसे मन से भी एक हूँ मैं, और सुनो आज के आशिकों के जैसे मोहब्बत को बनावटी नहीं बनाता हूँ मैं, सच्चा हूँ और सच्ची मोहब्बत है मेरी, आज भरी महफिल में बताता हूँ। अच्छा, थोड़ा जब रिलेशन टॉक्सिक वाले लेवल पे पहुंच जाता है उसके लिए लिखा है, तो जब ब्लेम गेम शुरू हो जाता है ना कि जब प्यार करना ही नहीं आता तो ये मोहब्बत का ढोंग रचाते क्यों हो, और अपनी झूठी बातों से दिल में अरमान जगाते क्यों हो, तुम्हें पता है कि कच्चे वादों के ईंटों से प्यार का मकान नहीं बनता, तो अपनी झूठी तसलियों से मोहब्बत का आंगन सजाते क्यों हो, और सुनो और ये इश्क की झूठी इमारतें और ये बेबुनियाद रिश्ते तुम तोड़ क्यों नहीं देते, और जब तुम इश्क में इतने ही सच्चे हो तो मुझे तुम छोड़ क्यों नहीं देते। कि चलो मान लिया कि पहले करीब हम ही आए थे, पर थोड़े तो करीब तुम भी आए थे, माना कि सारी मोहब्बत की एहसास पहले मैंने जताई थी, पर थोड़े तो एहसास तुमने भी जताए थे, और हर बार हमारी मुलाकात को गलती बता देते हो, हाँ मैं गलत था सब जानते हुए तुम्हारे करीब गया था, इसी बात का तुम सजा देते हो, तुम कहते तो हो मुझे दोस्त मगर मानने से कतराते बहुत हो, जो भी हो जैसा भी हो रिश्ता हमारा मगर दुनिया से छुपाते बहुत हो, और सुनो इश्क हो या दोस्ती दुनिया से छुपाना नहीं चाहिए, और भले हमारी मुलाकात एक इत्तेफाक था मगर इसे गलती बोलकर जताना नहीं चाहिए, क्योंकि रिश्ता चाहे जो भी हो तुमसे मगर मुझ जैसा दिलदार नहीं मिलेगा, माना कि आपके चाहने वाले हजारों हैं मगर कोई मुझ जैसा इश्क करे ऐसा कोई किरदार नहीं मिलेगा। और उसके गालों के डिंपल, कानों की बालियां, आंखों में सुरमे, होठों दिलालियां, उसकी सुरीली बातें, चेहरे की मासूमियत, ये सब छलावा है, वो पसंद तो शायद मुझे करती है और उसके दिल में कोई अलावा है। और वो कहती है कि मैं झूठ नहीं बोलती, और ये कह के न जाने उसने कितने सच छुपा लिए,
किसी को बाबू, किसी को सोना, किसी पे जादू, किसी पे टोना, ये करके न जाने उसने कितने महबूब बना लिए। एक लास्ट कि तुझको पाने की चाहत में मैंने खुद को खो दिया, तुझको पाने की चाहत में मैंने खुद को खो दिया, अब बस आलम यह है कि न जाने कब से खुद को ढूंढ रहा हूं मैं और खुद से ही खुद का पता पूछ रहा हूं मैं। एक लास्ट जब खुद को डिस्कवर किया फिर उस पे लिखा है कि बड़ी मुश्किल से मिला हूं मैं खुद से, अब दिल की बातों पे एतबार नहीं करता, बड़ी मुश्किल से मिला हूं मैं खुद से, अब दिल की बातों पे एतबार नहीं करता, अब ये दिल लाख चाहे कर ले हमें मजबूर, पर अपना इश्क किसी से इजहार नहीं करता।